अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है जी। अच्छा जी, आज गाड़ी आई है जी हमारे पास होंडा विज़ल। और ये गाड़ी तो वैसे हमारे पास इंजन ऑयल के लिए आई है, साथ हमने कंप्यूटर चेकअप करना है, अलाइनमेंट है, बैलेंसिंग है और कार वॉश है। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि गाड़ी के अंदर चेक इंजन की लाइट्स आ रही हैं काफ़ी सारी, और ये कस्टमर का पहली दफ़ा नहीं है, कस्टमर एक दो दफ़ा पहले भी आए हैं और ऐसे ही लाइट्स ऑन होती हैं और कस्टमर कंप्यूटर लगवा के इसको रीसेट करवा के चले जाते हैं। फिर कुछ टाइम के लिए गाड़ी चलती है तो लाइट्स फिर आ जाती हैं, फिर कस्टमर उसको ऐसे ही कंटिन्यू चलाते रहते हैं। तो जब वो हमारे पास आते हैं कुछ 5000 किलोमीटर चलाने के बाद ऑयल चेंज करवाने के लिए, तो दोबारा फिर कंप्यूटर लगवा लेते हैं। तो ये 2-3 दफ़ा हो चुका है। तो आज फिर मैंने सोचा कि क्यों ना हम लोग इसकी वीडियो बनाएं और आप लोगों के साथ भी शेयर करें कि इसमें क्या मसला क्या आ रहा है। तो अभी हम लोग जब कंप्यूटर लगाएंगे तो ये चेक करेंगे कि ये चेक इंजन की लाइट्स किस चीज़ की हैं। जहाँ तक मेरा ख्याल है कि गाड़ी के अंदर जो फ्यूल इंजेक्टर्स होते हैं उनका इशू है, क्योंकि डीजल के अंदर एक तकरीबन फॉल्ट ये आ जाता है, कोई लाख सवा लाख किलोमीटर चलने के बाद इसके इंजेक्टर्स फारग हो जाते हैं। तो उसमें एक आधा भी मिसिंग स्टार्ट कर जाए तो फिर ये लाइटें ऑन होती रहती हैं बार बार। तो अभी पहले तो हम लोग इसका करते हैं ऑयल चेंज करने के बाद फिर हम लोग इसको लगाएंगे कंप्यूटर, लगा के कंप्यूटर फिर इसको चेक करेंगे कि लाइट्स इसकी क्यों आ रही हैं। तो कस्टमर को बताएंगे, अगर तो वो कस्टमर कहेंगे इसको क्लियर कर दो तो फिर हम लोग इसके इंजेक्टर्स चेंज करेंगे। वैसे इसके इंजेक्टर्स जो हैं वो काफ़ी कॉस्टली होते हैं, तकरीबन 75 हज़ार के करीब आते हैं। 60 हज़ार से स्टार्ट होकर 70-75 हज़ार तक जाते हैं। ये काबली है गाड़ी, यानी कि इम्पोर्टेड गाड़ी है। तो इसका जो सामान है वो ज़्यादातर लोग लेके आते हैं बिलालगंज से, क्योंकि यहाँ होंडा की डीलरशिप से मिल नहीं सकता है ये सामान। तो चलिए जी, इसको कंप्यूटर लगाते हैं और फिर इसको चेक करते हैं कि किस चीज़ की लाइट्स हैं। ये चेक करें ज़रा, जो शक था ना मुझे वही है। P0302 मिस फायर नंबर 2 सिलेंडर और P0300, अगर मैं आपको दिखा सकूं, रैंडम मिस फायर। ऐसे ही आप नीचे आ जाते हैं तो P0301 मिस फायर नंबर 1 सिलेंडर, P0302 मिस फायर नंबर 2 सिलेंडर और P0300 रैंडम मिस फायर। ये तकरीबन हर डीजल के अंदर ये प्रॉब्लम आती है जब गाड़ी 1 लाख से ऊपर चल जाती है। तो मेरे पास बहुत सारे केसेस आते हैं, शायद मैंने पहले भी वीडियोज इस चीज़ की अपलोड की हुई हैं कि ये सेम प्रॉब्लम आती है जब गाड़ी 1 लाख किलोमीटर से ज़्यादा चल जाती है। तो अभी हम लोग इसको करते हैं जी क्लियर। ये देखें, सारा बता रहा है यहाँ पे कि इसमें क्या क्या फॉल्ट हो सकता है और उसको आपने कैसे कैसे क्लियर करना है। ये मिस फायर नंबर 1 सिलेंडर का पॉसिबल फेलियर्स बता रहा है। 1 सिलेंडर मिस फायर फ्यूल एंड मैकेनिकल, इसमें आपको फ्यूल इंजेक्टर क्लाउड का बता रहा है, लीकिंग का बता रहा है, फ्यूल इंजेक्टर हॉर्न्स ओपन और शॉर्ट्स, कंप्रेशन लो, वॉल्व क्लियरेंस इनकरेक्ट। यानी कि वो इसमें मसला सिर्फ और सिर्फ जो है वो हमारे इंजेक्टर्स का है। हमने जैसे ही इसके इंजेक्टर्स चेंज करने हैं हमारा मामला क्लियर हो जाना है।
अभी हम लोग डीटीसी क्लियर करने के लिए गाड़ी को करते हैं जी बंद। गाड़ी को मैंने बंद किया है। अभी मैं लगाऊंगा इसका स्विच। गाड़ी का स्विच ऑन हो गया जी। अभी हम लोग इसको करते हैं जी बंद। यहाँ से यहाँ पे जाते हैं जी डीटीसी पे। ये ऊपर बता रहा है जी क्लियर डीटीसी। हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे फिर हमें बताता है नोट डीटीसी एंड फ्रीज डाटा विल बी लॉस्ट। नोट HEV vehicle cannot perform DTC clear ECU reset in the ready to drive state. Please set ignition to on state only. Do you wish to continue? यहाँ पे हम करेंगे इसको क्लिक और दोबारा से बता रहे जी प्रेस इंटर टू क्लियर DTC एंड डाटा फ्रॉम ECM PCM। हम यहाँ पे जाके कर देंगे जी इसको ओके। DTC एंड फ्रीज डाटा हैव बीन क्लियर्ड। अभी वापस आते हैं हम लोग। वो कह रहा है जी कि हेल्थ चेक करें। अभी हम लोग इसकी हेल्थ चेक करते हैं। वो यहाँ पे बता रहा है जी शिफ्ट टू पार्क और न्यूट्रल। इग्निशन ऑफ करने के लिए कह रहा है। इग्निशन ऑफ किया, दोबारा ऑन किया। ये अभी हमने हेल्थ इसकी चेक की है तो उसमें आ रहा है जी एक तो ABS का आ रहा है, दूसरा फिर आ रहा है जी वही ABS के रिलेटेड ही है, दूसरा भी EPS का, और तीसरा आ रहा जी वो भी ABS के रिलेटेड है, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक का आ रहा है, और जो चौथा आ रहा है वो भी इलेक्ट्रिक सर्वो ब्रेक सिस्टम का आ रहा है। इसके बाद सिटी ब्रेकिंग सिस्टम का वो भी इसी के रिलेटेड है, और बॉडी इलेक्ट्रिकल कंफर्म DTC परमानेंट ये भी तकरीबन उसी के रिलेटेड है। एक ये जो हाइब्रिड गाड़ियाँ होती हैं इनके अंदर जब एक लाइट आ जाती है तो फिर तकरीबन उसके साथ 3-4 लाइट्स ऑन हो जाती हैं। तो अभी हम लोग कर लेते हैं इसका DTC क्लियर। ये वाली लाइट्स हमारी आ रही हैं अभी फ़िलहाल गाड़ी के अंदर। वो जो था उसका मसला मिस फायर वाला, वो अभी फ़िलहाल के लिए नहीं आ रहा है। ये कि इन गाड़ियों के अंदर ये भी बड़ा मसला होता है। आपने गाड़ी जैसे स्टार्ट करनी है उसका वॉल्यूम फुल हो जाता है। मैं बार बार उसको ऑफ कर रहा हूँ, लेकिन वो फिर से जैसे मैं इग्निशन ऑन करता हूँ तो दोबारा से वो आप चला जाता है खुद ही। अभी भी एक DTC वो दे रहा है। अभी इसको चेक करते हैं किस चीज़ का वो दे रहा है।
हाँ जी, इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक वाला वो दे रहा है जी। अभी हम लोग इसको जाके डायग्नोज करते हैं कि इसको ये किस वजह से ऑन है। ये बाकी सारे ऑफ हो गई हैं, सिर्फ ये वाली रह गई है। अभी इलेक्ट्रिक सर्वो वाली ये भी इसको जाके चेक करते हैं इसका क्या मसला है। गाड़ी के अंदर जितनी भी लाइट्स आ रही थी वो सारी ख़त्म हो चुकी हुई हैं। अभी किसी भी किस्म की गाड़ी के अंदर लाइट नहीं है, ना ABS की है ना दूसरी है, सारी हमने क्लियर कर ली हुई हैं। तो अभी ये थोड़ा ही टाइम चलेंगी और लाइट्स फिर से ऑन हो जाएंगी, क्योंकि इसमें मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है कि इसके इंजेक्टर्स फारग हो जाते हैं और जब इंजेक्टर्स इसके फारग होते हैं तो वो मिस फायर देना स्टार्ट कर जाते हैं। मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है डीजल के अंदर, दो ही फॉल्ट हैं। एक इसका गियर वाला जो लोग ज़्यादातर कहते हैं वो ड्यूल क्लच वाला, और दूसरा इसमें आया जी इसके जो फ्यूल इंजेक्टर्स हैं वो फारग हो जाते हैं, यानी कि वो मिस फायर देना स्टार्ट हो जाते हैं। तो आज हमने गाड़ी को क्लियर किया जी, सिर्फ हमने कंप्यूटर के साथ ही हमने उसको क्लियर किया। जो इसका जेन्युइन तरीका है वो ये होता है कि यानी कि ये जो हमने काम किया ये टेम्परेरी है, ये परमानेंटली नहीं है। ये कुछ टाइम के बाद दोबारा फिर से लाइट ऑन, इसकी जितनी भी लाइट्स हैं वो सारी ऑन हो जाएंगी। तो इसका जो परमानेंट हल ये है वो कस्टमर जाके इसके इंजेक्टर्स लेके आएँ और हम लोग इनको चेंज कर दें। तो असल में कस्टमर्स भी इस वजह से नहीं करवाते हैं कि इसका इंजेक्टर्स जो हैं वो इसके चारों मिलते हैं। एक तो अगर आप दो डलवाते हैं तो दो फिर कुछ टाइम के बाद जाके वो जो दो बचे होते हैं वो भी ख़राब हो जाते हैं। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि इसके चारों चेंज होने चाहिए प्लग इसके। तो वो इंजेक्टर जो इसके चारों हैं वो तकरीबन कुछ लोग 1 लाख के भी बेचते हैं, कुछ 1.20 के भी बेचते हैं, कुछ लोग यानी कि तकरीबन 70-60 से स्टार्ट होके 150 तक ये जाते हैं। हमने लास्ट टाइम चेंज किए थे वो तकरीबन हमने मंगवाए थे वो कोई शायद 60,000 के करीब मिले थे हमें। कस्टमर का हमने डायरेक्ट ही रब्ता करवा दिया था किसी बंदे से, पार्ट्स वाले से, तो वो कस्टमर को मिले थे 60,000 में। तो अल्हम्दुलिल्लाह कस्टमर ने डलवाए हैं। तकरीबन इस बात को कोई 1.5 साल या साल के करीब हो गया, शायद मैंने वीडियो भी अपलोड की हो उसकी। तो वो 1.5 साल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, गाड़ी हमारी होके चल रही है। तो इसमें सीन बाज़ औक़ात ये भी होता है कि अगर आपकी लाइट्स ऑन हुई हैं, आपने गाड़ी को सिंपली बंद करना है, बंद करके दोबारा गाड़ी को स्टार्ट करना है और लाइट्स आपकी ख़त्म हो जाती हैं। ये वाला सीन भी आता है। तो अगर तो आपकी गाड़ी के अंदर इंजेक्टर्स का मसला आ रहा है तो फिर कोशिश करें कि आप इंजेक्टर चेंज करें। बार बार आप लोग कंप्यूटर लगवा के तो अपने पैसे ज़ाया ना करें। तो अगर आप लोग हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लें, उसको लाइक भी कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। दुआओं में याद रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़। जी सर, क्या रिस्पॉन्स है गाड़ी? वेरी गुड। क्या आपकी जो चेक इंजन की लाइट्स आ रही थी गाड़ी में, वो क्या समझ रहे हैं आप? अभी तो नहीं आ रही हैं? नहीं, अब नहीं आ रही, बिल्कुल नहीं आ रही। अरे बहुत अच्छा गाड़ी में वो पहले से कोई फ़र्क पड़ा है ट्यूनिंग वगैरह करवाने से, अलाइनमेंट बैलेंसिंग करवाने से? स्मूथ हुई है, लेकिन मैंने बहुत अरसे बाद इसकी सर्विस कराई 6 महीने बाद। हो सकता है कि आपके सर्विसेज ना करवाने की वजह से लाइट्स ऑन हुई हो। यस, आई थिंक सो। कोशिश किया करें कि हर 10-20 हज़ार किलोमीटर के बाद आप लोग गाड़ी की मेंटेनेंस ज़रूर करवाया करें। एग्जैक्टली, बहुत ज़रूरी है। मैंने इस दफ़ा 6-7 हज़ार चला दी, इसे नहीं चलानी चाहिए। सही है। तो गाड़ी कब से है आपके पास? गाड़ी मेरे पास है 2-2.5 साल से। सही है। इससे पहले कराची में थी, अभी मैंने लेकर आया। सही बात। तो आपने इसकी हैवी मेंटेनेंस अभी तक नहीं करवाई हुई? हैवी मेंटेनेंस जिसमें इसका कैट होता है, थ्रॉटल होता है, फ्यूल फिल्टर होता है, वो कब करवाया था, कितनी देर पहले? वो मैंने इस्लामाबाद में कराया था, अभी थोड़े अर्से पहले। सही है। चलें, अभी इसका जो इंजेक्टर्स वगैरह वाला मसला है वो आप कोशिश करेंगे आप उसको क्लियर करवा लें इंशाल्लाह। बाकी गाड़ी फिट है आपकी? हाँ, गाड़ी फिट है। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह।